अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ट्विन रोटरी कंप्रेसर के बारे में आज की वीडियो हम बनाने जा रहे हैं। व्यूअर्स, ट्विन रोटरी कंप्रेसर में सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसकी वर्किंग एफिशिएंसी सिंगल रोटरी कंप्रेसर से ज़्यादा होती है। नंबर टू व्यूअर्स, ये लेस नॉइस होती है। जैसे ही आप कंप्रेसर को ऑन करते हैं इसकी आवाज़ आपको बिल्कुल भी नहीं आएगी। ट्विन रोटरी कंप्रेसर का तीसरा फ़ायदा ये है कि इसके अंदर वाइब्रेशन बिल्कुल भी नहीं होती और ये बड़ी स्मूथ वर्किंग करता है। तो हायर अपने एसी के अंदर ट्विन रोटरी कंप्रेसर का इस्तेमाल करता है जो कि आपको वर्किंग एफिशिएंसी भी बेहतर देता है, लेस नॉइस है, लेस वाइब्रेशन है। ट्विन रोटरी कंप्रेसर इज़ द बेस्ट कंप्रेसर।